और जिहड़ी कंट्री नूं ਆਪਾਂ अमीर कह रहे हैं उस कंट्री में जिन्ने बंदे काम करते हैं तां भी वार कहते यार साडियां किश्तां नहीं जा रही। दसो आप अमीर कित्थे आ? इत्थे कि उत्थे? इत्थे अमीर आ ना। फिर वो कहते काम करने का तरीका होंदा, कहते जो काम का तरीका वो घरे अमरीका। जे आप इत्थे काम कर लीए तो बहुत वधिया काम आ, क्योंकि ये नाल दी आपां नूं कोई रीस नहीं। आपां दिन करिए, आपां रात करिए, आपां जदों मर्जी करिए, कोई आपां नूं तां नहीं किसी की हुंदकबाजी नहीं। तो जे आपां कहांगे लोकां दे काम करना फिर आपां काम नहीं कर सकते, क्योंकि 4 तुहानूं स्पिरिट देण वाले आ, 8 तेड़ियां लत्तां खिच्चण वाले आ। उन्होंने कहना नहीं यार किहड़े काम च पै गए आण के आखो काम आण के नहीं। काम हमेशा उही करदा जिहड़ा काम तां करिंदा होवे, क्योंकि गल्लां नाल काम नहीं हुंदा, काम नूं करना पैंदा। क्यों काम नूं आपां करांगे इस लाइन च आवांगे, जिस लाइन च बढ़ गए ਉਹ ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਕਦੇ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਹਟਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੀ ਸਪਿਰਿਟ ਹੈ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀ। ਪੰਜਾਬੀ ਮੰਨੇ ਗਏ ਆ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਉਹ ਪੰਜਾਬੀ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ।